Hello viewers, so in this video we are going to prove the Fourier series. As we know that the Fourier series fx is represented in the interval alpha comma alpha plus 2 I spy by fx is equal to a0 by 2 plus n equal to 1 to infinite an cos nx plus n equal to 1 to infinite bn sin nx. Okay, now what is the proof of this Fourier series, this representation of a function? To find the coefficient of a0 an bn, we assume that the series 1, this is the series 1, series 1 be integrated in term by x equal to alpha to x equal to alpha plus twice pi. Okay, now to find alpha 0, not alpha 0, this is a0. To find a0, integrate both side of 1. We are integrating both side of 1 from the limit x equal to alpha to x equal to alpha plus pi to alpha plus twice pi. Then as you can see that here the integration is done, alpha to alpha plus twice pi fx dx. So that's equals to the first integration, half into a0 alpha to alpha plus twice pi dx plus alpha to alpha plus twice pi summation of n equal to 1 to infinity an cos nx dx, alpha to alpha plus twice pi summation n equal to 1 to infinity bn sin nx dx. Okay, now here this integration that should be becomes 0, and this integration also becomes 0 since an is constant, so it should be out over here. And if we integrate cos nx, then put the value of alpha plus twice pi and alpha, then we can get a result 0. From here also, if we that is, if you take n equal to 1 to infinite bn sin nx, that should be if we integrate sin nx, then we get the integration is we get cos nx by n, so that should be 0. Next, from here the result is a0 by 2. We are putting the upper limit minus lower limit, alpha plus twice pi minus alpha, so the value should be a0 is equal to 1 by pi alpha to alpha plus twice pi fx dx. So we get that value. Next, to find an, multiply each of one, each of the equation 1, this is my equation 1, as you can see this is my equation 1, so we are multiplying the side of 1 by cos nx and integrate with a limit x equal to alpha to x equal to alpha plus twice pi, then this equal to alpha plus twice pi fx cos nx dx, that is half of a0 alpha to alpha plus twice pi cos nx dx plus alpha to alpha plus twice pi n equal to 1 to infinite an cos nx into cos nx dx. We are multiply each of the side 1 by cos nx, we are multiplying, so this we get, and from here also we get this result. Now if we integrate individually, if we individually break it up, so we are getting this as cos nx, this as if we integrate here over here, then we get the result as pi an. This is this total value is pi an. Next, this value is 0, also this value is 0. So from here, so obviously integration alpha to alpha plus twice pi fx cos nx equal to pi an. So from there we are finding the value of an is equal to 1 by pi alpha to alpha plus twice pi fx cos nx dx. Now to find bn, we should multiply each of side of side 1 by sin nx. Sin nx dekhe hum multiply kar rahe hain isko, to hum log kya mil raha hai, x equal to alpha और उसको x equal to alpha और x equal to alpha plus twice pi के बीच में हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो इस इंटीग्रेट करने के बाद क्या आ रहा है, यहाँ पर alpha to alpha plus twice pi
fx sin nx dx is equal to a0 by 2 alpha to alpha plus twice pi sin nx dx plus alpha to alpha plus twice pi n equal to 1 to infinity a n cos nx dx into sin nx dx alpha to alpha plus twice pi summation n equal to 1 to infinity b n sin nx dx into sin nx dx. तो यहाँ से हम लोग का रिजल्ट क्या आ रहा है, ये जीरो आ गया, ये आ गया जीरो, और दिस इज पाई बी एन. इफ वी कैलकुलेट दैट वी आर गेटिंग द रिजल्ट एज पाई बी एन. यू कैन ट्राई इट योर सेल्फ द इंटीग्रेशन ऑफ दिस. ओके नाउ सो फ्रॉम हियर बी एन इजिकल टू वन बाई पाई अल्फा टू अल्फा प्लस ट्वाइस पाई एफ एक्स साइन एन एक्स डी एक्स. सो if we take the interval 0 to x 0 to twice pi then the formula is reducing to a0 is equal to 1 by pi 0 to 2 pi fx dx a n is equal to 1 by pi 0 to 2 pi fx cos nx dx and bn is equal to 1 by pi 0 to 2 pi fx sin nx dx. Next putting alpha is equal to minus pi, this is the interval of 0 to twice pi, this is for the interval of 0 to twice pi. Again we are putting alpha is equal to minus pi, so we are getting the interval is just interval ko kya ho gaya yahan par minus pi se pi ho gaya and the formula one takes in the form of a0 is equal to 1 by pi minus pi to pi fx dx an is equal to 1 by pi minus pi to pi fx cos nx dx and bn is equal to 1 by pi minus pi to pi fx sin nx dx. So this is the proof of Fourier series. Hope you can understand it. And we are discussing some solution regarding the Fourier series. So without delaying, we are going to solutions regarding the Fourier series. So viewers, here comes the first one solution I have already done in my previous video. In this solution, we are getting that find the Fourier series representation x minus x square from minus pi to x equal to pi. Here x minus x square is equal to a0 by 2 plus summation of n equal to 1 to infinite an cos nx dx plus n equal to 1 to infinite bn sin nx dx. तो अब हम लोग क्या कर रहे हैं, ये वैल्यू बैठा दे रहे हैं, ठीक है. a0 equal to क्या होगा, a0 equal to 1 by pi minus pi to pi x minus x square dx. तो इसका इंटीग्रेट किए तो मेरा रिजल्ट आ गया माइनस टू पाई स्क्वायर बाई थ्री. यहाँ से ए एन क्या आ गया, वन बाई पाई माइनस पाई टू पाई एक्स एक्स माइनस एक्स स्क्वायर कॉस एन एक्स डी एक्स. तो यहाँ से ये अगर हम इंटीग्रेट किए, इंटीग्रेट करने के बाद दिस इज द इंटीग्रेशन प्रोसेस एज यू कैन सी फ्रॉम हियर. वो इंटीग्रेशन इंटीग्रेट करने के बाद मेरा रिजल्ट आ गया माइनस फोर माइनस वन होल टू द पावर एन बाई एन स्क्वायर, जहाँ पर कॉस एन पाई इजिकल टू होगा माइनस वन होल टू द पावर पाई होल टू द पावर एन. तो अगर मेरा ए एन इजिकल टू माइनस फोर माइनस वन होल टू द पावर एन बाई एन स्क्वायर आ गया, तो वहाँ से ए वन क्या आएगा फोर बाय वन स्क्वायर, ए टू क्या आएगा माइनस फोर बाई टू स्क्वायर, ए थ्री क्या आएगा फोर बाई थ्री स्क्वायर, ए फोर क्या आएगा माइनस फोर बाई फोर स्क्वायर एटसेट्रा. फाइनली बी एन, फिर से बी एन निकल रहे हैं यहाँ से. देखिए बी एन इजिकल टू क्या आएगा, वन बाई पाई माइनस पाई टू पाई एक्स माइनस एक्स स्क्वायर साइन एन एक्स डी एक्स. फिर से हम इसको एल आई ए ई टी एल्जेब्रिक को एल्जेब्रा को फर्स्ट फंक्शन और ट्रिगोनोमेट्री को सेकंड फंक्शन पकड़ के इंटीग्रेट किए, तो इसको अगर हम पकड़ के इंटीग्रेट करेंगे तो इसका रिजल्ट आएगा माइनस टू माइनस वन होल टू द पावर एन बाई एन, ठीक है. तो बी एन मेरा आ गया माइनस टू माइनस वन होल टू द पावर एन बाई एन. तो यहाँ से बी वन इजिकल टू टू बाई वन, बी टू इजिकल टू माइनस टू बाई टू, बी थ्री इजिकल टू टू बाई थ्री एंड बी फोर इजिकल टू माइनस टू बाई फोर एटसेट्रा. ओके अब सब्सटीट्यूट दिस वैल्यू, ये वैल्यू जो है ये वैल्यू हम सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, कहाँ पर सब्सटीट्यूट कर रहे हैं, वही फूरियर सीरीज में. तो वहाँ पर मैं वहाँ से मेरा रिजल्ट आ गया माइनस पाई एक्स माइनस एक्स स्क्वायर इजिकल टू पाई स्क्वायर बाई थ्री प्लस फोर इंटू कॉस कॉस एक्स बाई वन स्क्वायर माइनस कॉस टू एक्स बाई टू स्क्वायर प्लस कॉस थ्री एक्स बाई थ्री स्क्वायर माइनस कॉस फोर एक्स बाई फोर स्क्वायर डॉट डॉट प्लस टू इंटू साइन एक्स बाई वन माइनस साइन टू एक्स बाई टू प्लस साइन थ्री एक्स बाई थ्री माइनस साइन फोर एक्स बाई डॉट डॉट. ओके तो दिस इज द फूरियर सीरीज एक्सपांसन ऑफ फूरियर सीरीज एक्सपांसन ऑफ द गिवन फंक्शन एक्स माइनस एक्स स्क्वायर. नेक्स्ट वी शुड मूव टू हेयर एज यू कैन सी दैट वन फार्मूला इज गिवेन,
इंटीग्रेशन फॉर्मूला ऑफ यू वी डी एक्स, ओके यू वी डी एक्स, तो यू वी डी एक्स हम लोग जानते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स से। यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ पर जैसे यू इंटू वी वन, यू इंटू डायरेक्ट फार्मूला दे दिया, यू इंटू वी वन माइनस यू डैस इंटू वी टू प्लस यू डबल डैस वी थ्री माइनस यू ट्रिपल डैस वी फोर, ऐसा करके हम लोग अगर करेंगे तो मेरा वो डायरेक्ट आंसर निकल आएगा। ठीक है, अब हम चला जा रहे हैं मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो वो जो फूरियर सीरीज एक्सपांसन था, वो फूरियर सीरीज एक्सपांसन में बोथ साइड में अगर हम एक्स इक्वल टू जीरो पुट कर देते हैं, बोथ साइड में अगर हम एक्स इक्वल टू जीरो पुट कर देते हैं तो मेरा क्या आ जाता है, जीरो इज इक्वल टू माइनस फाइव स्क्वायर बाई थ्री प्लस फोर इंटू वन माइनस वन स्क्वायर माइनस वन माइनस टू स्क्वायर प्लस वन माइनस थ्री स्क्वायर माइनस वन माइनस फोर स्क्वायर प्लस डॉट डॉट, ऐसा करके। तो वहाँ से अगर हम कैलकुलेट करते हैं, कैलकुलेशन करने के बाद मेरा आंसर आएगा वन माइनस वन वन बाई वन स्क्वायर माइनस वन बाई टू स्क्वायर प्लस वन बाई थ्री स्क्वायर माइनस वन बाई फोर स्क्वायर प्लस डॉट डॉट इज इक्वल टू पाई स्क्वायर बाई टू, ये अगर हम कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक नोट दिया हुआ है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं नोट दिया हुआ है, द अबव एग्जांपल वी हैव यूज्ड द रिजल्ट साइन एन पाई इजिकल टू जीरो एंड कॉस एन पाई इजिकल टू, हम लोग ये रिजल्ट यूज़ किए यहाँ पर साइन एन पाई इजिकल टू जीरो और कॉस एन पाई इजिकल टू माइनस वन होल टू द पावर एन। तो यहाँ से साइन एन प्लस हाफ पाई इजिकल टू माइनस वन होल टू द पावर एन एंड कॉस एन प्लस हाफ पाई इजिकल टू जीरो, द रीडर शुड रिमेंबर दिस रिजल्ट। बहुत ही अच्छा बुक है ये, बहुत ही अच्छा बुक है स्टूडेंट्स, दिस इज बुक फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, सो इट्स अ वेरी गुड बुक। देखिए यहाँ पर पूरा लिखा हुआ है कि द रीडर शुड रिमेंबर दिस रिजल्ट ऑल्सो। ओके, नेक्स्ट मूव टू अनदर क्वेश्चन। क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्यूशन किया हुआ है, तो हम ये सॉल्यूशन नहीं कर रहे हैं, हम आपको सॉल्यूशन समझा रहे हैं। आप यहाँ से देखिए, अगर फिर भी आप लोगों को प्रॉब्लम हो ये सॉल्यूशन समझने में, ठीक है, तो मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा, मैं सॉल्यूशंस आपको ज़रूर दूंगा और हेल्प करूंगा समझने के लिए। तो यहाँ पर अनदर एक और एक फंक्शन दिया एफ एक्स इजिकल टू एक्स साइन एक्स, ठीक है, उसका मुझे फूरियर सीरीज निकालने बोला। तो यहाँ से आप देखिए एफ एक्स इजिकल टू ए जीरो बाई टू प्लस एन इक्वल टू वन टू इनफाइनाइट एन कॉस एन एक्स प्लस एन इक्वल टू वन टू इनफाइनाइट बी एन साइन एन एक्स, ये दिया हुआ है। तो यहाँ से ए जीरो इजिकल टू वन बाई पाई जीरो टू ट्वाइस पाई एक्स साइन एक्स डी एक्स इजिकल टू वन बाई पाई, अगर हम यहाँ से कैलकुलेशन करते हैं, कैलकुलेशन में मेरा यहाँ पर क्या आएगा, अगर हम यहाँ पर कैलकुलेशन करते हैं तो कैलकुलेशन में देखिए मेरा ए जीरो इजिकल टू वन बाई पाई जीरो टू टू पाई एक्स साइन एक्स डी एक्स इजिकल टू वन बाई पाई, यहाँ से फिर से हम इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स का फॉर्मूला लगा के इंटीग्रेट कर रहे हैं, तो मेरा रिजल्ट आ गया माइनस टू। यहाँ से ए एन इजिकल टू वन बाई पाई जीरो टू ट्वाइस पाई एक्स साइन एन एक्स कॉस एक्स साइन एक्स कॉस एन एक्स डी एक्स, तो यहाँ से वन बाई ट्वाइस पाई जीरो टू टू पाई, अगर हम ये हाफ इंटू टू कॉस ए साइन एक्स का फार्मूला अगर हम यहाँ पर पुट किए तो ये मेरा आ गया वन बाई ट्वाइस पाई जीरो टू ट्वाइस पाई एक्स इंटू साइन एन प्लस वन एक्स माइनस साइन एन माइनस वन एक्स डी एक्स। तो यहाँ से वन बाई ट्वाइस पाई एक्स इंटू माइनस कॉस एन प्लस वन एक्स बाई एन प्लस वन प्लस कॉस एन माइनस वन एक्स बाई एन माइनस वन, कैलकुलेशंस पूरा आप देख सकते हैं यहाँ से। मैं थोड़ा वीडियो को ही पॉज करता हूँ, आप यहाँ से कैलकुलेशंस देख सकते हैं। दिस इज द कैलकुलेशंस, होप आपको समझ में आ गया होगा, आप देखिए गौर से। ठीक है, तो ये आ गया एन टू बाई एन स्क्वायर माइनस वन, होप आपको समझ में आ गया। ठीक है, अब व्हेन एन वन एन इक्वल टू वन देन ए वन इज इक्वल टू जीरो टू ट्वाइस पाई दिस उसके बाद बी एन इजिकल टू वन बाई टू वन बाई पाई जीरो टू टू पाई एक्स साइन एन एक्स कॉस एन एक्स डी एक्स वन बाई ट्वाइस पाई जीरो टू टू पाई एक्स इंटू कॉस एन माइनस वन एक्स माइनस कॉस एन प्लस वन एक्स। तो यहाँ से बी एन का वैल्यू हम लोग निकालेंगे
ए एन का वैल्यू मेरा क्या आ गया, हाफ माइनस हाफ आ गया, यहाँ से देख सकते हैं। बी एन का वैल्यू निकालेंगे, वन बाई ट्वाइस पाई एक्स इंटू साइन एन माइनस वन एक्स बाई एन माइनस वन माइनस साइन एन प्लस वन बाई एन प्लस वन माइनस वन ऑफ वन दिस इक्वल टू जीरो टू ट्वाइस पाई। लिमिट बैठा दिए, लिमिट बैठाने के बाद मेरा सॉल्यूशंस देखिए, सॉल्यूशंस ये आ गया, दिस इज माई सिर्फ सॉल्यूशंस। तो इफ एन इक्वल टू वन, बी वन का वैल्यू क्या आ जाएगा, यहाँ से एन इक्वल टू अगर हम वन पुट कर दिए, बी वन का वैल्यू एक साइन एक्स इंटू साइन एक्स, वहाँ से हाफ इंटू टू अगर मल्टीप्लाई किए तो हाफ इंटू टू मल्टीप्लाई करने के बाद मेरा सॉल्यूशन ये आ गया, एक्स इंटू वन माइनस कॉस टू एक्स डी एक्स। अब इसको हम इंटीग्रेट कर रहे हैं, इसको अगर हम इंटीग्रेट किए तो मेरा रिजल्ट आ गया पाई। सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ ए आई एज एंड बीज वी गेट ए और बी का वैल्यू सब्स्टिट्यूट करके हम लोग को रिजल्ट क्या आ गया, एक्स साइन एक्स इजिकल टू माइनस वन प्लस पाई साइन एक्स माइनस हाफ कॉस एक्स प्लस टू बाई टू स्क्वायर माइनस वन कॉस टू एक्स प्लस टू बाई थ्री स्क्वायर माइनस वन कॉस थ्री एक्स, ऐसा करके ये चला जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट कम टू एग्जाम्पल अनदर क्वेश्चन सोल्यूशन, दैट इज हियर गिवेन दैट 10.4 एक्सपांड एफ एक्स इजिकल टू रूट ओवर ऑफ वन माइनस कॉस एक्स वेयर द रेंज ऑफ एक्स इज लाइज बिटवीन जीरो टू ट्वाइस पाई फूरियर सीरीज हेंस इवोल्यूट। इसको एक फूरियर सीरीज में एक्सपांड करना है और इवोल्यूट भी करना है 1/1.3 दिस सीरीज। तो यहाँ से हम फिर से एफ एक्स इजिकल टू ये ले लेते हैं, देखिए जहाँ पर ए जीरो मेरा क्या हो जाएगा, ए जीरो मेरा हो जाएगा रूट ओवर ऑफ रूट टू साइन एक्स बाई टू, क्योंकि रूट ओवर ऑफ वन माइनस कॉस एक्स है रूट टू साइन एक्स बाई टू। ठीक है, रूट ओवर ऑफ वन माइनस कॉस एक्स मतलब टू साइन स्क्वायर एक्स बाई टू, टू साइन स्क्वायर एक्स बाई टू। अब टू साइन स्क्वायर एक्स बाई टू उसको अगर हम रूट किए तो उसका रिजल्ट आ गया रूट टू साइन एक्स बाई टू। ठीक है, तो वही वैल्यू यहाँ पर बैठा दे रहे हैं हम, तो वही वैल्यू बैठा के मेरा रिजल्ट आ गया 4√2 बाई पाई। फिर से ए एन इजिकल टू रूट टू साइन एक्स बाई टू इंटू कॉस एन एक्स डी एक्स, उसका इंटीग्रेट करने के बाद ये रिजल्ट क्या आ गया, ये रिजल्ट आ गया। अब यहाँ से इसका पूरा फुल फॉर्म इंटीग्रेशन आप यहाँ से आप देख सकते हैं, पूरा फुल फॉर्म इंटीग्रेशन, ये पूरा इंटीग्रेशन आप यहाँ से पूरा देखिए, इसका रिजल्ट क्या आ रहा है, माइनस 4√2 बाई पाई 4n² माइनस वन। यहाँ पर मेरा एक चीज़ है जहाँ पर कॉस 2n प्लस वन पाई इजिकल टू कॉस 2n माइनस वन पाई इजिकल टू वन, दिस टू कॉस 2n प्लस वन पाई आ रहा है और ये कॉस 2n माइनस 2n माइनस वन पाई आ रहा है, तो इसका वैल्यू यहाँ पर क्या आ गया, माइनस वन। तो वही वैल्यू पुट करके मेरा ये रिजल्ट आ गया। अब बी एन का वैल्यू सिमिलरली हम निकालेंगे, बी एन इजिकल टू वन बाई पाई जीरो टू टू पाई रूट टू साइन एक्स बाई टू साइन एन एक्स डी एक्स, तो वहाँ से मेरा आ जाएगा रूट टू बाई टू पाई जीरो ट्वाइस पाई टू साइन एन एक्स साइन एक्स बाई टू डी एक्स। तो यहाँ से मेरा रिजल्ट आ गया 1/√2 पाई, अगर हम इसको इंटीग्रेट किए तो 2/2n माइनस वन साइन 2n माइनस वन बाई टू एक्स माइनस 2/2n प्लस वन साइन 2n प्लस वन बाई टू एक्स, लिमिट बैठा दिए 0 to 2 पाई। तो लिमिट बैठा के मेरा पूरा वैल्यू, ये वैल्यू क्या आ जा रहा है, ये वैल्यू आ जा रहा है 0। तो सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ ए एंड बी, ए और बी का वैल्यू हम सब्स्टिट्यूट कर दिए वही मेरा इक्वेशन नंबर वन पे, सब्स्टिट्यूट करने के बाद आप लोग देख सकते हैं रूट ओवर वन माइनस कॉस एक्स इक्वल टू 2√2 बाई पाई माइनस एन इक्वल टू 1 टू इनफाइनाइट 4√2 बाई 4n² माइनस वन पाई इंटू कॉस एन एक्स, क्योंकि बी एन का वैल्यू बी एन साइन एन एक्स होता है, समेशन आई इक्वल टू 1 टू इन्फिनिटी बी एन साइन एन एक्स होता है। बी एन का वैल्यू यहाँ से क्या है, बी एन का वैल्यू यहाँ पर क्या है, 0 है, तो बी एन का वैल्यू यहाँ 0 आ गया। अब एक्स इक्वल टू 0 हम पुट कर दें, ठीक है, एक्स इक्वल टू 0 पुट करने के बाद ये लेफ्ट हैंड साइड मेरा क्या आ रहा है, लेफ्ट हैंड साइड मेरा आ रहा है 0 और ये राइट हैंड साइड एज यूजुअल एक्स जैसा है मेरा ये रह गया।
अब देखिए ये इसके बाद जो ये लिखा है, ठीक है, इसके बाद बाकी सब पूरा कैलकुलेशंस है। मैं वन मिनट व्यूअर्स, अगर आप लोग यहाँ से ऑब्जर्व करेंगे तो ये मेरा आ गया 2√2/π। तो यहाँ से अगर हम यहाँ से आप लोग ऑब्जर्व कीजिए, यहाँ से अगर हम ये इसको इधर लेके आए तो 2√2/π इज इक्वल टू माइनस 4√2/π इंटू समेशन ऑफ 1/ ये क्या आ गया 4n² - 1, जहाँ पर इन मैं जहाँ पर n इक्वल टू 1 to ∞ ये है। अब यहाँ से देख ली अगर हम देखते हैं तो ये पाई पाई कैंसिल आउट हो जाएगा, ये 2 4 से कैंसिल आउट हो जाएगा, ये √2 कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से मेरा आ गया समेशन n इक्वल टू 1 to ∞ 1/4n² - 1 दैट्स इक्वल टू 1/2। अब अगर हम यहाँ पर n इक्वल टू 1 बैठाएं इसमें n इक्वल टू 1 तो मेरा क्या आ गया, क्या जाता है, ये आ जाता है 1/3 को हम ऐसे लिख सकते हैं 1/1 × 3। उसके बाद अगर हम n इक्वल टू 2 बैठाएंगे तो 2 बैठाएंगे तो यहाँ पर देखिए 16 आ रहा है, आई थिंक 15 आ रहा है, 15, ठीक है। तो 15 को हम लिख सकते 3 × 5। उसके बाद हम n इक्वल टू बैठाते 3 मीन्स 4 9 36 36 - 1 = 35 35 कैन बी रिप्रेजेंटेड बाई 5 × 7। सिमिलरली अप टू इन्फाइनाइट वी आर गेटिंग 1/2। सो द समेशन ऑफ दिस सीरीज वी आर गेटिंग 1/2। ओके नेक्स्ट here some problems are also given related to this Fourier series, as you can see from here. So I would definitely I will try to provide you this the solutions of regarding this Fourier series mathematics. Okay, but for that please do keep watching my channel. So next move to the condition of Fourier expansion. सो हेयर कम्स द conditions of Fourier expansion. जो Fourier expansion हम लोग कर रहे हैं उसका condition यहाँ पर introduction यहाँ पर बोला हुआ है कि Fourier expansion कब होगा या ऐसा कुछ। मेन जो condition है यहाँ पर any function जो लिखा हुआ देख आप यहाँ से देख सकते हैं कि any function fx can be developed as a Fourier series. Fourier series दिया हुआ है where a0, an and bn are the constant provided. क्या दिया हुआ है, फर्स्ट इज fx इज पीरियोडिक सिंगल वैल्यूड एंड फाइनाइट, नेक्स्ट fx हैज ए फाइनाइट नंबर ऑफ डिसकॉन्टिन्यूटी इन एनी वन पीरियड, थर्ड fx हैज एट मोस्ट ए फाइनाइट नंबर ऑफ मैक्सिमा एंड मिनिमा। इन फैक्ट द प्रॉब्लम एक्सप्रेसिंग एनी फंक्शन fx as a Fourier series depends on the evolution of the integral 1/π fx cos nx dx and 1/π fx sin nx dx within the limits 0 to 2π -π to π α + 2π according to fx is defined for every value of x in 0 to 2π -π, π open all are in the open interval and α, α + 2π. Next, function having points of discontinuity means the previous function which we have already taken the function is not discontinuous at any point, but here we are taking some points that should have some points of discontinuity. So as we can see that this function fx, okay, for instance of the interval is given here that α + α + 2π α, α + 2π and fx is defined as phi x at the interval alpha to c, it is defined as phi x
and at the interval c2 alpha plus 2 pi it is defined as psi x, where c is the point of discontinuity. Then a0 mera kya hoga? a0 jo hum nikal rahe the 1 by pi minus pi to pi और 0 टू 2 पाई और अल्फा 2 अल्फा प्लस 2 पाई एफ एक्स डी एक्स, तो ए जीरो मेरा यहाँ पर क्या होगा? ए जीरो हो जाएगा 1 बाई पाई सी टू अल्फा अल्फा टू सी फाई एक्स डी एक्स प्लस सी टू अल्फा प्लस ट्वाइस पाई साई एक्स डी एक्स, ये मेरा हो गया ए जीरो। उसके बाद आएगा ए एन भी वही, ए एन को भी हम उसी इंटरवल में तोड़ेंगे जो इंटरवल में यहाँ पर दिया हुआ था, दिस वो दोनों इंटरवल में, ये इंटरवल और ये इंटरवल। तो यहाँ से 1 बाई पाई अल्फा टू सी फाई एक्स कॉस एन एक्स डी एक्स प्लस सी टू अल्फा प्लस ट्वाइस पाई साई एक्स कॉस एन एक्स डी एक्स, बी एन इजिकल टू 1 बाई पाई अल्फा टू सी फाई एक्स साइन एन एक्स डी एक्स प्लस सी टू अल्फा टू ट्वाइस पाई साई एक्स साइन एन एक्स डी एक्स। यहाँ पर एक एक्सपांशन दिया हुआ है, एक दिया हुआ पॉइंट इज फाइनाइट डिसकंटिन्यूटी एट एक्स इक्वल टू सी, दिस इज एक्स एक्सिस एंड दिस इज वाई एक्सिस एंड ए फंक्शन ए पॉइंट ऑफ फाइनाइट डिसकंटिन्यूटी एट एक्स इक्वल टू सी, एक्स इक्वल टू सी में इसका डिसकंटिन्यूटी है, देयरफॉर इट द फाइनाइट जंप ऑफ द ग्राफ फंक्शन बोथ ऑन द बोथ लिमिट दैट इज बोथ limit on the left and on the right limit. Jump discontinuity, we have already discussed about jump discontinuity. If you want to know that, then you can check out my playlist HS and JE section, you can get the jump discontinuity. Now here we are getting that f of c plus that is the left limit is equal to f of c minus 0 and the right limit f of c plus 0 that exists are different. And fx should be, fx is the arithmetic mean of these two limits. तो fx को हम क्या ले लेंगे, ये दोनों जो लिमिट है f of c minus 1 और f of c plus 1 का जो लिमिट है, जो लिमिट मेरा आ रहा है उस लिमिट का हम मीन ले लेंगे, वही मेरा fx आ जाएगा, ठीक है, इन केस ऑफ दिस जंप डिसकंटिन्यूटी। होप आप लोग समझ पाए हैं। यहाँ से हम एक सॉल्यूशंस देखते हैं ताकि आप लोगों को ये पूरा समझ में आ जाए। देखिए एक एग्जाम्पल, यहाँ पर एक सॉल्यूशन दिया हुआ है एफ एक्स इजिकल टू माइनस पाई, एफ एक्स इजिकल टू माइनस पाई होयर माइनस पाई लेस देन एक्स लेस देन जीरो एंड एक्स होयर जीरो लेस देन एक्स लेस देन पाई। तो उसके इसका फूरियर सीरीज एक्सपांशन मुझे निकालने बोला है और इसके साथ हमें बोला है कि ये फंक्शन 1 बाई 1 स्क्वायर प्लस 1 बाई 3 स्क्वायर प्लस 1 बाई 5 स्क्वायर इजिकल टू 1 पाई स्क्वायर बाई 8, ये मुझे शो भी करने बोला है। तो यहाँ से हम लोग देख सकते हैं a0 हम यहाँ से ले लिए, a0 इजिकल टू 1 बाई पाई माइनस पाई टू पाई माइनस पाई डी एक्स जीरो टू पाई एक्स डी एक्स इजिकल टू 1 बाई पाई, ये हम जो दोनों लिमिट है दोनों लिमिट में a0 को तोड़ दिए, तो ये बाई कैलकुलेशन मुझे मिल रहा है माइनस पाई बाई टू। यहाँ से an मेरा क्या आ गया, 1 बाई पाई माइनस पाई टू जीरो पाई माइनस पाई कॉस एन एक्स डी एक्स जीरो टू पाई एक्स साइन एन एक्स डी एक्स। तो यहाँ से फिर से मैं जो मुझे कैलकुलेशन करने का, सिमिलरली हम लोग कैलकुलेशन कर रहे हैं, बाई कैलकुलेशन वी आर गेटिंग 1 बाई पाई एन स्क्वायर कॉस एन पाई माइनस 1। अब दिस इज द वैल्यू ऑफ ए एन, इफ दिस इज द वैल्यू ऑफ ए एन, अगर ये ए एन का वैल्यू है तो यहाँ से ए वन का वैल्यू क्या आ जाएगा माइनस 2 बाई पाई 1 स्क्वायर, ए टू का वैल्यू क्या आ जाएगा, ए टू का वैल्यू आ गया 0, ए थ्री का वैल्यू आ जा रहा है ये, ठीक है, क्योंकि कॉस एन पाई यहाँ पर जैसे हम लोग देख पा रहे हैं कि अगर हम ए टू एन का वैल्यू 2 बैठा है तो कॉस टू पाई का वैल्यू क्या होता है 0 होता है, कॉस 4 पाई का वैल्यू भी 0 हो जाएगा, ठीक है। तो उसी के चलते और कॉस एन पाई हम लोग क्या मालूम है, कॉस एन पाई इजिकल टू माइनस 1 होल टू द पावर एन, ठीक है। तो अगर हम 2 बैठाएंगे एन के जगह में तो ये 1 आएगा, तो 1 माइनस 1 इजिकल टू 0, इसीलिए सभी इवेंट टर्म में ये वैनिश हो जाएगा, ओनली ऑड टर्म रहेगा, तो वही ऑड टर्म हम लोग को यहाँ से मिल रहा है, आप लोग देख पा रहे हैं। उसके बाद हम चला जा रहे हैं बी एन, तो व्यूअर्स यहाँ से आप लोग देख पा रहे हैं बी एन इजिकल टू 1 बाई पाई माइनस पाई टू 0 माइनस पाई साइन एन एक्स डी एक्स
जीरो टू पाई एक्स साइन एन एक्स डी एक्स। तो यहाँ से हम लोग अगर कैलकुलेशन करते हैं, कैलकुलेशन करने के बाद सिमिलरली मुझे ये मिला वन बाई एन इंटू वन माइनस टू कॉस एन पाई। अब यहाँ से अगर हम लोग देखेंगे तो बी वन इजिकल टू क्या आएगा, थ्री, बी वन इजिकल टू थ्री, बी टू इजिकल टू माइनस हाफ, यहाँ पर एन का वैल्यू अगर हम बैठाते हैं, बी फोर इजिकल टू माइनस वन बाई फोर एटसेट्रा। हेंस सब्स्टिट्यूटिंग द वैल्यू ऑफ ए आई एज एंड बी एज, ए और बी का वैल्यू हम लोग सब्स्टिट्यूट कर रहे हैं, तो एफ एक्स मेरा क्या मिल गया, ये आप लोग देख पा रहे हैं वही फंक्शन में सब्स्टिट्यूट किए, एफ एक्स इजिकल टू ए जीरो बाई टू, उसी फंक्शन में अगर हम ये सब्स्टिट्यूट कर दिए तो मेरा वैल्यू आ गया ये, ठीक है, वही चीज़ से रिक्वायर्ड, ये रिक्वायर्ड रिजल्ट आ गया, वही चीज़ से रिक्वायर्ड रिजल्ट। अब अगर मैं एक्स इक्वल टू जीरो पुट करता हूँ, अगर मैं एक्स इक्वल टू जीरो पुट करता हूँ तो एफ ऑफ जीरो क्या आ जाएगा, एफ ऑफ जीरो इजिकल टू दिस एक्सपेंशन, क्योंकि साइन तो पूरा वैनिश हो जाएगा और कॉस का मेरा क्या हो जाएगा, वन कॉस थ्री एक्स वन, कॉस फाइव एक्स वन, कॉस एक्स वन, ये सब वन वन आ जाएगा। अब एफ एक्स इज डिसकॉन्टिन्यूअस एट एक्स इक्वल टू जीरो, एक्स इक्वल टू जीरो में ये फंक्शन कॉन्टिन्यूअस नहीं है, हम लोग इसका एक्सपेंशन से देख पा रहे हैं, ठीक है, दिस इज़ नॉट कॉन्टिन्यूअस एट एक्स इक्वल टू जीरो, क्योंकि इसका एट एक्स इक्वल टू जीरो इसका लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट क्या हो जाएगा, डिफरेंट हो जाएगा। तो अब मुझे ये देखिए यहाँ पर क्या किया, एफ एक्स डिसकॉन्टिन्यूअस एट एक्स इक्वल टू जीरो, दिस मैटर ऑफ, दिस इज अ मैटर ऑफ फैक्ट, सो एफ ऑफ जीरो माइनस जीरो इजिकल टू माइनस पाई, एंड एफ ऑफ जीरो प्लस जीरो वो क्या हो गया, एफ ऑफ जीरो प्लस जीरो इजिकल टू जीरो, क्योंकि एक्स एक्स का जगह में हम लोग जीरो बैठा दिए। यहाँ से अगर हम देखेंगे कि एफ ऑफ जीरो माइनस जीरो, एफ ऑफ जीरो माइनस जीरो इजिकल टू क्या हो जाएगा, माइनस पाई, क्योंकि लेफ्ट हैंड लिमिट में माइनस पाई, और एफ ऑफ जीरो प्लस जीरो राइट हैंड लिमिट क्या आ जाएगा, एक्स का जगह यहाँ पर एक से फंक्शन है एक से, तो यहाँ पर मैं एक्स का जगह में जीरो बैठा दूंगा। तो अल्टीमेटली मेरा आया माइनस पाई। अब इसका अरिथमेटिक मीन अगर करेंगे तो माइनस पाई प्लस जीरो डिवाइडेड बाई टू, तो माइनस पाई प्लस जीरो डिवाइडेड बाई टू करने से मेरा आ जाएगा माइनस पाई बाई टू, तो माइनस पाई बाई टू इजिकल टू पाई माइनस पाई बाई फोर माइनस टू बाई पाई, ऐसा करके जा रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग वन बाई वन स्क्वायर जो मुझे निकालने दिया है, वन बाई थ्री स्क्वायर, वन बाई फाइव स्क्वायर, ये रिजल्ट मैं आसानी से यहाँ से मैं डिड्यूस कर सकूँगा। तो व्यूअर्स फॉर दिस वीडियो और दिस टाइम दिस वीडियो शुड बी एंड हियर, वी आर डिस्कसिंग सम सॉल्यूशन रिगार्डिंग द फूरियर सीरीज एंड ऑल्सो द कॉन्डिशन for Fourier expansion, and if the functions having Fourier having discontinuity, then the Fourier series expansion. In my next video I will definitely come and join with some more solution regarding the Fourier series. Till then, keep watching my channel and do subscribe my channel and stay home, stay safe, but please stay with me. Thank you.